तो दोस्तों ये है अपनी हीमन टाइफून एयर पिस्टल, नो लाइसेंस नीडेड इन इंडिया। बाय करने के लिए व्हाट्सएप कीजिए, हमारी वेबसाइट पे जाइए। 5% एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी चल रहा है ड्यू टू दिवाली ऑफर। इसकी एक अच्छी चीज़ ये है कि ये एयर पिस्टल है तो क्वालिटी में बहुत अच्छी, पर साथ में इतनी सस्ती एयर पिस्टल होने के बावजूद भी ये हार्ड प्लास्टिक केस में आती है, कुछ इस तरह की पैकेजिंग में विद एक्सटेंडेड हैंडल। कुछ महंगी गन्स में भी आपको प्लास्टिक केस नहीं मिलता, पर इस चीप एयरगन में भी कंपनी ने अच्छी चीज़ किया कि इसके साथ कैरी बॉक्स दिया है, जिसमें आप स्टोरेज भी कर सकते हैं, कैरी भी कर सकते हैं। ये हार्ड प्लास्टिक मेड है, ये देखिए आप, बहुत हार्ड प्लास्टिक मेड है। थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे।